Okay, next, the most important, second most important your unit concentration is mole fraction. मोल फ्रैक्शन को देखो समझते हैं सबसे पहले. सपोज करो किसी एक मिक्सचर में दो कंटेंट ए और बी, ठीक है, तो ए का नंबर ऑफ मोल फाइंड आउट कर सकते हैं एन ए, बी का नंबर ऑफ मोल फाइंड आउट कर सकते हैं एन बी. सो मोल फ्रैक्शन को हम लोग ऐसे लिखते हैं काई से, और तुम लोग सिंपली एक्स समझ सकते हो. ओके, मोल फ्रैक्शन ऑफ ए का मतलब होगा नंबर ऑफ मोल ऑफ ए डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ मोल ऑफ ए प्लस नंबर ऑफ मोल ऑफ बी, दैट इज टोटल नंबर. सिमिलरली मोल फ्रैक्शन ऑफ बी इज इक्वल टू नंबर ऑफ मोल ऑफ बी डिवाइडेड बाय टोटल नंबर. बहुत आसान है. एंड रिमेंबर सम ऑफ मोल फ्रैक्शन ऑफ ऑल द टर्म इज इक्वल टू वन. Is it clear? जो यहाँ लिखा हुआ है यही मैंने यहाँ पे समझाया था. Yes sir. So solve this question. Calculate the mole fraction of NaOH and water. So दो component होना चाहिए. पहला component है NaOH, दूसरा है water. In a solution formed by dissolving 4 gram of NaOH, weight of NaOH given, weight of water given. And you have to calculate mole fraction of NaOH and water. So just solve it. So what is the? Yes. Atomic mass of in this. Sodium, you have to calculate the molecular mass. Atomic mass of sodium is how much? Anyone? Yes, it is 23. So weight of NaOH is given as 4 and atomic mass of sodium is 23, oxygen is 16 and hydrogen is 1. So it is 4 by 40, that is 1 by 10. Okay. And number of mole of water, again weight by its molecular weight. Weight given 180 gram. Molecular weight of water is 18. If you calculate 16 plus 2, 18. So that is equal to 10. So first part, how to calculate mole fraction of NaOH, it is equal to number of mole of NaOH by total number of moles. And this one is number of mole of water by total number of mole. So number of mole of NaOH is equal to 1 by 10 divided by 10 plus 1 by 10. ये कितना आएगा सॉल्व करके? Anyone? 1 by 101. Yes. 1 by 101. Yes, correct. Next is number of mole of water. So it is 100 by 100. So if you add both of them, you get 1. दोनों को ऐड करके देख लो, आंसर 1 है. सो ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो. सो दिस इज ऑल अबाउट योर मोल फ्रैक्शन. एनी डाउट? नो सर. नेक्स्ट इज मोलारिटी, एंड इट इज वाइडली यूज. बहुत ज्यादा यूज होता है मोलारिटी, तो इसको हम लोग को थोड़ा ज्यादा अच्छे से पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट. मोलारिटी क्या होता है? मोलारिटी का फॉर्मूला इसको कैपिटल एम से शो करते हैं. सबसे पहले याद रखना, मोलारिटी इज इक्वल टू नंबर ऑफ मोल ऑफ सब्सटेंस डिवाइडेड बाय वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर्स, नॉट इन एमएल,
volume of solution in liters, this is called molarity. Number of mole of substance divided by volume of solution in liter. So iska unit kya ho jayega? Can anyone answer? What is the unit? Sir, mole. Only mole. Upar mole hai, number of mole, so mole. Niche mole per liter. Yes. Mole per liter. It is mole per liter. Second important point, if I told you, or ask you, is it temperature dependent or independent? Sir, dependent, because volume is present. Yes, if you see volume in any expression, then you have to say it is temperature dependent. Second most important thing is it is temperature dependent. Okay, तो ये देखो, ये हो गया हमारा equation. इसको simplified form में लिखा रहता है books में, जिसमें हम लोग डायरेक्टली वैल्यू पुट कर सकते हैं. तो इसका सिंप्लीफाइड फॉर्म कैसे हम लोग निकाल सकते हैं, चेकआउट. अच्छा, नंबर ऑफ मोल ऑफ सब्सटेंस जो है, अगर मान लेते हैं हम लोग इजी अंडरस्टैंडिंग के लिए एक को सॉल्यूट एक को सॉल्वेंट पकड़ लेते हैं, तो ऊपर हो जाएगा नंबर ऑफ मोल ऑफ सॉल्यूट, नीचे हो जाएगा वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर. Can we write this definition into this expression? Is it clear? Then number of solute ko, number of mole of solute ko main likh sakta hu weight of solute divided by molecular weight of solute. Yes or no? Isko abhi likha main, weight of solute by molecular weight of solute divided by volume of solution jo liter mein hai, isko agar ml mein convert karo, ml में कन्वर्ट करेंगे तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन ml डिवाइडेड बाय 1000. एग्री और नॉट? यस सर. सिंपल बेसिक कन्वर्शन, नंबर ऑफ मोल का डेफिनेशन वेट बाय मॉलिक्यूलर वेट, एंड वॉल्यूम जो लीटर में है अगर मैं ml में लिखूंगा तो लीटर में कैसे कन्वर्ट करूंगा, 1000 से डिवाइड कर, ठीक है, 1000 से मल्टीप्लाई करके नहीं, ml को लीटर में कन्वर्ट करना है, इसलिए 1000 से डिवाइड हुआ. सो फाइनल एक्सप्रेशन जो आ गया, क्रिस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन है, ऊपर नीचे वाला क्या करेंगे, ऊपर का ये जो पार्ट है वो नीचे आ जाएगा और नीचे का 1000 ऊपर चला जाएगा. तो इसको लिख सकते हैं वेट ऑफ सॉल्यूट इनटू 1000 डिवाइडेड बाय मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट इनटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन ml. And this is the derived formula which is used in numerical. देखो समझ में आया कि नहीं, ये derived formula. इसको note down कर लो. Molarity is equal to weight of solute into 1000 divided by molecular weight of solute into volume of solution in ml. One more thing you must note here. यहाँ पे जो weight given है, ये सारे वेट जो है ये ग्राम में होंगे, सारे ग्राम पर, जैसे वेट ग्राम में होगा तो मॉलिक्यूलर वेट ग्राम पर मोल में होगा और वॉल्यूम एमएल में होगा. ऑल आर इन सीजीएस यूनिट. केजी में अगर क्वेश्चन में गिवन हो तो केजी को पहले ग्राम में कन्वर्ट करोगे, लीटर में गिवन हो तो लीटर को पहले एमएल में कन्वर्ट करो, देन पुट करो. यूनिट कन्वर्शन थ्रू आउट हम लोग का सिलेबस में हम लोग करते रहेंगे. सो वो जो यूनिट कन्वर्शन वाला वीडियो है उसको देख लेना, बहुत हेल्प करेगा. एनी क्वेश्चन? एनी क्वेश्चंस? ओके, इफ नॉट देन सॉल्व दिस क्वेश्चन. कैलकुलेट द मोलारिटी ऑफ सॉल्यूशन ऑफ इथेनॉल इन वाटर. सो इथेनॉल इज योर solute and water is your solvent, in which the mole fraction of ethanol is given and density of water is 1 gram per cc. You have to calculate molarity of this solution. Come on, do it.
थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मोल फ्रैक्शन दिया सर, उससे कैसे मोल निकालेंगे? यही इम्पोर्टेंट चीज है, डेंसिटी जो गिवन है वाटर का, वहां से हम लोग मास ऑफ वाटर निकाल सकते हैं इन 1 लीटर ऑफ वाटर, देन वहां से नंबर ऑफ मोल निकल जाएगा, तो मोल फ्रैक्शन में पुट करोगे तो सेकेंड मोल मिल जाएगा। गुड, होगा या नहीं? एनीवन, एनी आइडिया? सर डूइंग सर, सर जस्ट अगर किसी को डाउट हो रहा है वो लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं, ठीक है, मैं कैसे कर रहा हूँ। So look, from density of water given 1 gram per cc, we calculate the number of mole of water by this procedure. इसको कैसे read कर सकते हैं? 1 gram per cc or ml. cc is equal to ml. Okay, don't confuse here. Cubic centimeter को हम लोग cc बोलते हैं, या इसी को ml भी बोल सकते हैं. All are same. So 1 ml of water is equal to 1 gram. So 1000 ml और 1 liter is equal to 1000 gram. So 1000 gram अगर वेट पता चल गया तो वहां से मॉलिकुलर वेट से डिवाइड कर दो, नंबर ऑफ मोल मिल जाए। एंड सेकेंड थिंग इज गिवन इज द मोल फ्रैक्शन ऑफ इथानॉल, व्हिच इज इक्वल टू नंबर ऑफ मोल ऑफ इथानॉल डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ मोल ऑफ वाटर प्लस नंबर ऑफ मोल ऑफ इथानॉल। If you substitute mole fraction and number of mole of water, then you get number of mole of ethanol. Go ahead and solve this. Number of mole of ethanol. Sir? Yes. So number of mole of H2O plus number of mole of ethanol will be how much? You have to substitute these values. It is 0.04. These two are unknown. Take them as X or Y, whatever you want, or simply as a variable.
इसका वैल्यू पुट करो 55.55 एंड देन सॉल्व. Then there is a crisscross multiplication. Isn't it? This is the solution. And if you solve this, you get the number of mole of ethanol as how much? It is 2.314. किसी का निकला ये आंसर? Yes, sir. I got. Hello, yes? Yes, sir, 2.31. So next part is your molarity. Molarity is equal to number of mole of ethanol, obviously the solute, ethanol divided by volume of solution in liters. So the number of mole of ethanol is known to us, 2.314, and volume of solution in liter is how much? Look here, we already assume that water is equal to 100 ml 1000 ml or 1 liter, so solution is 1 liter. Yes or no? कोई मुझे बोलेगा कि इसमें इथेनॉल मिक्स किए हैं फिर इसका वॉल्यूम क्यों नहीं चेंज हो रहा है इथेनॉल मिक्स करने की वजह से भी? कोई बताएगा इसका आंसर? क्योंकि इथेनॉल पूरी तरह से डिसॉल्व हो गया है ना, तो इथेनॉल पूरी तरह से डिसॉल्व हो गया है. यस, इट इज डिसॉल्वड एंड द चेंज इज इनफिनिटिसिमली स्मॉल. इथेनॉल कैन ऑक्यूपाई द स्पेस बिटवीन द वाटर मॉलिक्यूल, that is why, or and it form hydrogen bonding also. हम लोग जितना आगे बढ़ते जाएंगे ना केमिस्ट्री का बहुत सारा इंपॉर्टेंट नॉलेज गेन करेंगे. कैसे कोई चीज डिजॉल्व होता है, डिजॉल्व होने का कंडीशन क्या होता है, ये क्यूरियसिटी तुम लोग के अंदर होना चाहिए. ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या होता है, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन क्या होता है, बहुत अच्छा अच्छा टॉपिक है क्लास 11 में. 11 का केमिस्ट्री इतना एडवांस है कि अगर आप केमिस्ट्री पढ़ के फाइनली मटेरियल साइंस या कॉलेज में क्लास करने जाओगे ना तो आपको लगेगा कि हाँ कुछ पढ़ के आया. लेकिन मैथ्स और फिजिक्स के साथ ऐसा नहीं होता. मैथ्स फिजिक्स मतलब उन कॉलेज हायर लेवल से कंपैरिजन में थोड़ा कम है, स्पेशली योर मैथमेटिक्स. फिजिक्स फिर भी थोड़ा एडवांस. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट योर मोलारिटी एंड दिस एग्जाम्पल इज ऑल्सो गिवन इन योर नोट्स. तो ये मैंने भेज दिया, यहाँ से देख सकते हो तुम. किसी को मोलारिटी में प्रॉब्लम है क्या? मुझे अभी बोल सकते हो, अदरवाइज इस प्रॉब्लम को सॉल्व करो. क्वेश्चन में जो दिख रहा है स्क्रीन पे, व्हाट इज द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सुगर इन मोल पर लीटर? सो लुक, मोल पर लीटर बोला है, इसका मतलब मोलारिटी पूछा है तुमसे. If 20 gram are, if its means sugar 20 gram hai, are dissolved in enough water to make a final volume of solution is equal to 2 liter. So ye ekdam nursery wala question hai. Do it. Nursery wala question sunke low feel mat karo, try karo.
मैंने तुम लोगों के लिए फॉर्मूला भी लिख दिया स्क्रीन पर। Yes, anyone? Sir, 0.585. Sir, 2.65 more. Check that. So this is the calculation. You have to first calculate the molecular mass of sugar, and this is weight of sugar, and this is 2 liter. 2 liter को mm में convert कर लिया मैंने. So this is 2000 mm. So if you divide, it is 20 divided by how much? The molecular mass कितना आ रहा है ये? 180. 343. 342. So it is 342. So how much it comes? Per 0.29. Sir, 0.29. Yes. So it is 0.29. Let me check the answer first. Sir, no, sir, 0.029. It is. Answer is 0.029. Mole per liter. Yes. Sir. Yes. Sir, everything was in ml. So why? How can we write at last liter? Because we convert liter into ml for our simplicity, and the definition of molarity are always in the form of mole per liter. हमने क्या किया देखो ये 1000 कहां से आया है 2000 बाय 1000 राइट तो ये तो ml में मैंने पुट किया पर एक्चुअली ये कन्वर्ट किस में हो गया पुट करने के बाद लीटर में कन्वर्ट हो गया ना लीटर में तो बस वही कांसेप्ट है यस सर ये 1000 किस लिए आ रहा है लीटर में कन्वर्ट करने के लिए आ रहा है क्विकली सॉल्व दिस क्वेश्चन वी हैव जस्ट 5 मिनट्स इफ द डेंसिटी ऑफ मिथेनॉल इज गिवन What is its volume needed for making 2.5 liter of 0.25 m solution? So this is density of methanol. Density of methanol. This is the volume of solution. And this is the molarity m में show किया है, so molarity is equal to 0.25. And the formula of methanol is CH3OH. This is the formula of methanol. Sir, how will I? Okay, this numerical is based on titration concept. Okay,
इट इज बेस्ड ऑन टाइटलेशन कॉन्सेप्ट. सबसे पहले ये दो तरीके से बनता है. एक तो हम लोग का जो डेंसिटी गिवन है, ठीक है, डेंसिटी गिवन है और इसका वॉल्यूम अननोन है. ये जो सॉल्यूशन है मिथेनॉल का सॉल्यूशन, इसका वॉल्यूम अननोन है. सेकेंड सॉल्यूशन जो है हमारा, उसका मोलारिटी और वॉल्यूम गिवन है. तो इस टाइप के प्रॉब्लम को हम लोग को सॉल्व करने के लिए एक टाइटरेशन का फॉर्मूला यूज करना पड़ता है. दैट कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वन इंटू वॉल्यूम वन इज इक्वल टू कॉन्सेंट्रेशन टू इंटू वॉल्यूम टू, और मोलारिटी वन इंटू वॉल्यूम वन एंड मोलारिटी टू इंटू वॉल्यूम टू. ओके, एम टू इज गिवन एज 0.25, दिस इज एम टू, एंड वी टू वॉल्यूम टू गिवन एज 2.5. And from the given data of density, you have to calculate M1. And after putting in this formula, you get the value of V1. Is it clear? Try to solve this question. I come to the concept behind this. पहले इसको solve करो. Density से molarity निकालो. जैसे पहले किए हैं already हम लोग. सर डेंसिटी से उसका वेट कैसे निकालना है थोड़ा दिखा देना एक बार फिर से. डेंसिटी मींस गिवन, लुक यहां फार्मूला में दिख रहा है केजी पर लीटर. इसका मतलब एक लीटर सॉल्यूशन इतना केजी मिथेनॉल को ऑक्यूपाई करता है. तो इसको कैसे लिख सकते हो, डेंसिटी ऑफ मिथेनॉल गिवन is equal to your how much, 0.793 kg per liter. So बोल सकते हो 1 liter of solution is equal to 0.793 kg of methanol. इसको ग्राम में कन्वर्ट कर सकते हो. If you convert into gram, yes, it is sir. 793 gram of methanol. I do not have screen here. This question is your homework. Okay, go ahead and solve this question because abhi class khatam ho jayega 10-15 mein. If you have any problem, then you may ask me directly in the WhatsApp. Okay? Thank you very much.